हाय दोस्तों, अक्सर आप लोगों ने यह सुना होगा कि जब भी हम कोई बड़े ट्रांसमिशन के नीचे से गुजरते हैं तो हमें एक आवाज़ सुनाई देती है जो कुछ इस प्रकार होता है। आखिर में ये आवाज़ आता कहाँ से है? आखिर में ये आवाज़ उत्पन्न कैसे होता है? आइए आज हम बताएंगे आपको इस वीडियो में आवाज़ कहाँ से आता है। ट्रांसमिशन लाइन से जो आवाज़ आती है उसे हम हमिंग के नाम से जानते हैं और इसे हिसिंग भी कहा जाता है। लो वोल्टेज तथा हाई वोल्टेज में ये आवाज़ नहीं सुनाई देता है, परंतु एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज में यह आवाज़ सुनाई देता है, जैसे 220 किलो वोल्ट, 400 किलो वोल्ट और 765 किलो वोल्ट। 220 किलो वोल्ट पर आवाज़ सुनाई देती है। वैसे तो यह आवाज़ उतना नहीं सुनाई देती है। 400 किलो वोल्ट पर यह आवाज़ हमेशा सुनाई देती है, परंतु धीरे धीरे सुनाई देती है, जबकि 765 वोल्टेज पर यह आवाज़ बहुत तेज़ से सुनाई देती है। यदि जब भी आप ट्रांसमिशन लाइन के पास से गुजर रहे होते हैं तो यह आवाज़ सुनाई देता है। सवाल यह है कि यह आवाज़ होता कहाँ से है? यह 3 कारणों से होता है। अक्सर हमारे गाँवों, शहरों और क्षेत्रों से ट्रांसमिशन लाइन जाती है। इसमें से हाई वोल्टेज प्रवाहित होता है और इसका कंडक्टर हवा में ही रहता है और हवा में रहने के कारण यह हवा को भी आगिज कर देता है। हवा एक प्रकार का इंसुलेटर होता है, लेकिन हाई वोल्टेज प्रवाहित होने के कारण हवा भी आयनीकृत हो जाते हैं, जिससे हवा ब्रेक डाउन हो जाता है और ब्रेक डाउन हो जाने के कारण हवा के माध्यम से भी करंट का फ्लो होने लगता है। हवा का ब्रेक डाउन वोल्टेज 32 kV पर सेंटीमीटर होता है, मतलब कि 1 सेंटीमीटर हवा से हम 32 kV का वोल्टेज प्रवाहित करते हैं तो उसमें से भी करंट फ्लो कर जाता है और इस हवा के माध्यम से जो करंट प्रवाहित होता है उससे वहाँ एक आवाज़ उत्पन्न होता है, वही हमें सुनाई देता है। नमी वाले मौसम जैसे बरसात, सर्दी में यह आवाज़ तेज़ हो जाता है। इस आवाज़ को ही कोरोना कहते हैं। हाय दोस्तों, तो दोस्तों आप इस आवाज़ के बारे में पहले से जानते थे तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं। शायद आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।